अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ अहमद हसन फ्रॉम जीनियस लूज़र चैनल। और ये मेरा पहला एपिसोड है। तो आज हम 5000 के बजट बिल्ड की बात करेंगे। तो चलें शुरू करते हैं। I am a genius. सबसे पहले तो 5000 के अंदर गेमिंग पीसी बनाना तकरीबन बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि 5000 के अंदर आजकल कुछ भी नहीं मिलता। 5000 के अंदर अगर आप कोई छोटा सा गेमिंग पीसी ज़रूर बना सकते हैं, जिसके अंदर ट्रिपल ए टाइटल गेम्स तो नहीं चल सकती, जो कि 2018, 15 से 17 में रिलीज़ हुई हैं। आप 2009 से 12 की गेम ज़रूर खेल सकते हैं, जैसे प्रिंस ऑफ पर्शिया हो गई, बैटलफील्ड 4, 3 हो गई, और टॉम राइडर एनिवर्सरी वगैरह हो गई, स्पाइडरमैन शार्टेड डिमेंशन एक्स्ट्रा। तो इस बिल्ड के लिए सबसे पहले तो हमें कंप्यूटर चाहिए, सीपीयू। तो सीपीयू इसके अंदर इस्तेमाल होगा कोड टू डू, क्योंकि कोड टू डू ही इस वक्त सबसे ज़्यादा सस्ता मिलता है और यही गेमिंग के लिए इस्तेमाल ज़्यादातर हो रहा है। और इसकी प्राइस के आपको तकरीबन 3 से 4 हज़ार के अंदर आपको ये मिल जाएगा, 4 GB रैम के साथ और 128 to 360 में भी समथिंग GB हार्ड ड्राइव के साथ। कि अगर आपने इससे ऊपर ज़्यादा थोड़े पैसे लगाने हैं तो आप कोड टू क्वाड खरीदिए, क्योंकि मुझे पता है मोस्टली लोग ये सोच रहे होंगे कि वो कोड टू डू पे GTA 5 खेलेंगे या GTA 4। तो मैं आपको बता दूं कि GTA 5 और 4 कोड टू डू पे नहीं चलेगी, क्योंकि GTA 5 और 4 को CPU इंटेंसिव गेम्स हैं और उनको एटलीस्ट 4 क्वाड कोर कंप्यूटर चाहिए जिसके अंदर 4 कोर्स हों। तो कोड टू डू के अंदर होते 2 कोर्स हैं, तो वो चलेगी नहीं, बिल्कुल लैग करेगी या ओपन ही नहीं हो गई। तो अब आ जाते हैं ग्राफिक्स कार्ड की तरफ। तो इसमें आपको ग्राफिक्स कार्ड चाहिए GT 630। तो GT 630 की फ़र्स्ट हैंड की प्राइस जो है वो 6 to 5000 है, लेकिन ये इतना पुराना कार्ड है कि इसको अब ब्रांड न्यू हासिल करना तकरीबन नामुमकिन है। ऑनलाइन शायद मिल जाए। तो आपने करना क्या है कि आपने 1 GB वर्जन इसका लेना है, क्योंकि अगर 2 GB लेंगे तो वो 4000 में पड़ेगा, 1 GB लेंगे तो वो 2000 में पड़ेगा, 2 to 1000 में। और इसके अंदर कूडा कोर्स हैं 96 और कूडा कोर्स और VRAM। ये चलो बात की बात है, मैं इनको कभी अगली वीडियोस में समझाऊंगा कि क्या होते हैं ग्राफिक्स कार्ड के। तो आपने इस ग्राफिक्स कार्ड का 1 GB वर्जन लेना है, क्योंकि 1 GB और 2 GB वर्जन में सेम कूडा कोर्स हैं, तो ये परफॉर्मेंस शायद 1 और 2 FPS का ही फ़र्क आता है मेरे ख्याल से। तो सबसे पहले तो अब बात करते हैं CPU की। कोड टू डू में CPU सबसे अच्छे जो उनसे हैं वो हैं E8400, E8500, E8600। इन 3 CPUs में से ही आपने कोई एक लेना है। और सबसे आसान जो उनसा है वो E8400 है, ये आसानी से मिल जाता है और ये 3.0 GHz है। तो सबसे बेहतर यही होगा, क्योंकि अगर E8600 या 500 को अगर देखें तो वो काफ़ी मुश्किल से मिलेंगे और शायद उनकी प्राइस थोड़ी इससे ज़्यादा हो। तो ये दोनों ही कोड टू डू हैं, 2 कोर्स के साथ, 3.0 GHz है और 3500 की 3.4 है मेरे ख्याल से। इन सब स्पेसिफिकेशन के साथ मोस्टली गेम्स तो नहीं चलेंगी जो उनसे ट्रिपल ए टाइटल गेम्स हैं, लेकिन ऐसी गेम्स ज़रूर चल जाएंगी जो उनसे 2009 से 2012 में रिलीज़ हुई थी, जैसे प्रिंस ऑफ पर्शिया। इसका मैंने पहले भी बताया, काफ़ी अच्छी गेम है, प्रिंस ऑफ पर्शिया की सीरीज़ काफ़ी अच्छी हैं। और स्पाइडरमैन शार्टेड डिमेंशन को मिलना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि वो गेम काफ़ी मुश्किल से इंस्टॉल होती है और काफ़ी एरर्स शो करती है, उसको रहने दें। हाँ, आप बैटमैन की सारी सीरीज़ खेल सकते हैं, अरकाम सिटी तक। अरकाम असलम भी खेल सकते हैं और अरकाम ओरिजिन भी खेल सकते हैं। मेरे ख्याल से ये शायद अल्ट्रा हाई FPS सेटिंग्स पे चल जाएंगे मेरे ख्याल से।
तो लेकिन जो सी बैटमैन काम नाइट जो सी लेटेस्ट 2015 में रिलीज़ हुई थी वो नहीं चलेगी। हाँ, और अगर आप सोच रहे हैं कि आप इस पर पबजी खेलेंगे तो मैं आपको बता दूँ कोड टू डू के ऊपर पबजी अगर आप इंस्टॉल कर लें स्टीम से 3000 रुपीज़ की बाई करके तो वो आपके ओपन भी नहीं होगी क्योंकि कोड टू डू में पावर ही नहीं है। तो इसका हल ये है कि पबजी मोबाइल जो सी मोबाइल्स के लिए गेम है ये आप कंप्यूटर में चलाएं। ये GT 630 पे काफ़ी अच्छी तरीके से रन करेगी। तो पबजी मोबाइल को कंप्यूटर पे चलाने के लिए सबसे पहले तो आपको अच्छा इंटरनेट कनेक्शन चाहिए होगा। उसके बाद आपको एमुलेटर करना है। तो अब आप पूछेंगे कि एमुलेटर बेस्ट कौन सा है, तो ब्लू स्टैक वगैरह जो उनसे हैं, ब्लू स्टैक, नॉक्स, ये सब पबजी मोबाइल को इतनी अच्छी तरह से रन नहीं कर सकते और इनकी की मैपिंग करनी पड़ती है जब इनको इंस्टॉल करें पबजी के साथ। तो सबसे अच्छा जो सा पबजी खेलने के लिए एमुलेटर है वो टेंसेंट वालों का ही है जिन्होंने गेम बनाई है, टेंसेंट बड़ी एमुलेटर। और इसकी अच्छी बात ये है कि इसमें की मैपिंग नहीं करनी पड़ती, इसमें पहले से ही की को मैप्स किया होता है। तो चलो अब मैं तुम लोगों को कुछ बेंचमार्क्स दिखाता हूँ जो इन गेम्स के हैं, जो इस स्पेसिफिकेशन के साथ रन कर सकती हैं। नॉर्मल टू हाई टू लो FPS सब शो करूँ, ठीक है। Roger that. Continue scanning for targets.